1.1 लाख में पीसी बिल्ड बनाए। अगर एडिटिंग के हिसाब से बनाना चाह रहे हो, काफी बढ़िया पीसी है। सभी कंपोनेंट्स के बारे में बात करते हैं। एडिटिंग के लिए प्रोसेसर काफी बढ़िया इंटेल की तरफ से कोर i7 13700K का यहाँ पर यूज करा है। अब इसके साथ में मदरबोर्ड हम लोगों ने काफी बढ़िया MSI की तरफ से उनका Pro Z790P वाईफाई का यूज करा है। 360M का लिक्विड कूलर जो कि आता है गैलेक्स की तरफ से उनका हाइड्रो वॉर्टेक्स 360R का यहाँ पर हम लोगों ने यूज करा है। रैम फिलहाल 16GB की सिंगल स्टिक का यूज करा है। T-Force की तरफ से उनकी Vulkan DDR5 जो कि 5200 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बात करें तो कलरफुल की तरफ से RTX 4060 का यहाँ पर यूज करा है। मेन प्रायोरिटी CPU की रखी है। स्टोरेज में गाइस हम लोगों ने यहाँ पर किंगस्टन की तरफ से NV2 1TB की Gen 4 SSD का यूज करा है। फ्यूचर अपग्रेडेबिलिटी के हिसाब से पावर सप्लाई PM750D का यूज करें। कैबिनेट हम लोगों ने यहाँ पर एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से क्रिस्टल RGB ब्लैक यूज करी है। बस तो गाइस ये था हमारा कमाल का पीसी बिल्ड। स्क्रीन पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर देखने को मिल जाएंगे। कॉल व्हाट्सएप के थ्रू रीच आउट कर सकते हो या फिर हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हो।